हेलो एवरीवन, आज स्पेशल कुकिंग में बन रहा है अदरक कैंडी। और ये सर्दियों के मौसम में खासकर बनाया जाता है। ये कफ और कोल्ड के लिए काफी अच्छा नुस्खा है। इसके लिए हमने लिया है अदरक, ये हमारा 100 ग्राम है। और साथ में हमने लिया है गुड़। इसकी क्वांटिटी को आप बढ़ा सकते हैं। इसके लिए अदरक को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। इसको हमने अच्छी तरह से भून लिया और अदरक को हमने देखिए अच्छी तरह से भून लिया है और ये काफी सॉफ्ट हो गया है। और इसको हम अब पील कर लेंगे। हमने इसको अच्छी तरह से पील करके साफ कर लिया है और इसको हम रफली टुकड़ों में काट लेंगे। हमने इसको रफली टुकड़ों में काट लिया है और इसको हम डालेंगे मिक्सर के जार में और इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। और हमारा आधा कटोरी जो है ये पेस्ट तैयार हो चुका है और इसमें हम डालेंगे 1 कटोरी गुड़। मतलब जितना आप अदरक ले उसका दुगुना गुड़ का इस्तेमाल करें। और हम गुड़ को इस तरह से काट लेंगे। आप चाहे तो गुड़ को कद्दूकस भी कर सकते हैं। और अब हम लेंगे एक मोटे तले का बर्तन और उसमें हम गुड़ को डाल देंगे और गुड़ को हम मेल्ट कर लेंगे। और गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है और अब हम इसमें इस पेस्ट को ऐड कर देंगे और इन दोनों को हम चलाते हुए भूनेंगे। और आप देखेंगे कि अदरक डालते ये काफी पतला हो गया है। इसको इसी तरह से हम भुनेंगे जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। और ये काफी भुन चुका है। देखिए इसका टेक्सचर जो है पूरा बदल चुका है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच घी और इसमें ऐड करेंगे पिंच ऑफ सॉल्ट। और इसको हम तब तक भुनेंगे जब तक ये इकट्ठा ना होने लगे। और ये पक के तैयार हो चुका है। ये काफी अच्छे से इकट्ठा हो रहा है और अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और थोड़ा सा हम इसमें हाथ में देखेंगे तो इसमें ये इस तरह से गोली की तरह बन जाएगी। इसका मतलब ये है कि परफेक्ट तैयार हो गया है। और इसको हमने अलग से प्लेट पे निकाल लिया है और इसको हम जब हल्का ठंडा हो जाएगा तो इस तरह से इसमें से इस गोल की तरह मतलब कि बॉल की तरह इसको हम शेप दे देंगे। देखिए इस तरह से हम बॉल की तरह शेप दे देंगे और इस तरह से शेप बना के और इसको हम शुगर पाउडर में कोट करेंगे। देखिए और इस तरह से हमारी परफेक्ट जो है कैंडी बनकर तैयार हो जाएगी। और अब हमारी परफेक्ट अदरक कैंडी जो है बनकर तैयार हो चुकी है। आप चाहे तो इसको अच्छे से स्टोर करके 2 से 3 महीने के लिए रख सकते हैं। ये परफेक्ट ऐसे ही रहेगी। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।